बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वारम वेलकम, स्वागत। अनंतनाग के लुलु कम्प्लेक्स में हम इस वक्त मुखातिब हैं आपसे, और यहाँ से एक अच्छी न्यूज़, एक बड़ी न्यूज़ दे रहे हैं हम। हैशटैग रेस्टोरेंट की इब्तिदा हो रही है, और इसके लिए हम यहाँ पे जमा हैं। हमारे सामने फ़िलहाल मौलवी साहब जो है वो इब्तिदाई दुआ से शुरुआत करेंगे इस महफिल की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को वो तालीमात दी हैं जो बाकी अक़वाम में नहीं पाई जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह इस उम्मत के लिए हमें रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें हर चीज़ में, चाहे वो बिज़नेस हो, चाहे वो किसी भी काम में, अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तालीमात। कोई भी गोशा, कोई भी जगह ऐसी नहीं मिलेगी आपको जहाँ पे नबी अलैहिस्सलाम की तालीमात ना हो। बिज़नेस के बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बिज़नेस करने वाले के लिए फरमाया, मन गश्श मिन्ना फलैसा मिन्ना, मन गश्शना फलैसा मिन्ना, जिसने धोखा दिया वो हम में से नहीं है। तो ये एक किस्म की तालीमात है उस इंसान के लिए जो कोई भी बिज़नेस करे। यहाँ पे हमारे अल्ताफ़ भाई हैं, इन्होंने एक नए दुकान की इफ्तिताह करने के लिए मुझे यहाँ बुलाया है। तो आसिफ साहब भी है यहाँ पे, तो इन्होंने यहाँ बुलाया है। अल्लाह तबारक तआला इस काम में बरकत अता फरमाए। और इनसे मैं यही रिक्वेस्ट करता हूँ, इनसे क्या बल्कि पूरे यहाँ के जितने भी दोस्त अहबाब यहाँ जमा हैं, उनसे मैं यही कहूँगा कि हर वक्त इस चीज़ का लिहाज रखना है। हम पहले मुसलमान हैं, उसके बाद हमारा ये बिज़नेस है। तो हमारी यही तरजीह होनी चाहिए कि नबी अलैहि सलाम ने जो फरमाया कि धोखा नहीं होना। मैं अपनी बहनों को भी, अपने भाइयों को भी इस चीज़ की तरगीब देता हूं कि अपना जो कश्मीर है इसको ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत करने की ज़रूरत है। माली एतबार से, हर एतबार से इसको मजबूत करने की ज़रूरत है, पहली बात। दूसरी बात यह कि हम जिस मकसद के लिए यहाँ खड़े बैठे यहाँ आए हैं, अल्लाह तबारक तआला इनके इस काम में बरकत अता फरमाए। और इनके लिए यही नसीहत है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अत्ताजिरु सिद्दीकुल अमीन मअ नबिय्यिन सिद्दीक़ीन शुहदाए सालिहीन, कि जो अमानतदार तिजारत करने वाला और क्या कहते हैं वो सच्चा होगा, क़यामत के दिन अल्लाह तबारक तआला उसको अंबिया सिद्दीकीन शुहदा के साथ उठाएंगे। अल्लाह तबारक तआला हमारा भी हश्र उनके साथ करें। लिहाजा हम दुआ करेंगे अल्लाह ताला इनके इस काम में बरकत अता फरमाए, और अल्लाह ताला इनको अमानतदारी के साथ, दयानतदारी के साथ और सदाकत के साथ इस काम को करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक तआला हमसे दुआ है, अल्लाह ताला हमसे भी दीन का काम ले ले, और अल्लाह ताला सच्चाई पर, अमानतदारी पर हर वक्त रहने की तौफीक। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन, वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अत्बाइहि अजमईन। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनह व फिल आखिरति हसनह व क़िना अज़ाबन नार। या अल्लाह तमाम तर मुसीबतों, परेशानी से गुज़र अता फरमा। या अल्लाह इन दोस्तों ने, भाइयों ने इस होटल को खोला है, या अल्लाह इनको अमानतदारी के साथ, सदाकत के साथ और रिज़्क़ हलाल तरीके से इनको कमाने की तौफीक। या अल्लाह इनसे लोगों को, उम्मत